عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تعالى واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين معزز حاضرین, جیسا کہ ہم اچھی طرح واقف ہیں کہ یہاں روزانہ استاذ محترم فضیلت الشیخ ابو عباد عمران مدنی حفظہ اللہ کا امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کی مشہور کتاب الاربعین پر درس ہوتا ہے. آج شیخ چونکہ مصروف تھے, کچھ ضروری کام کی وجہ سے شیخ نے مجھے مکلف کیا کہ میں آپ کے سامنے چند باتیں رکھوں. میں صرف آج انشاءاللہ ہمارے زندگی کا ایک بہت ہی عظیم پہلو میں بس ایک چیز کا احساس ہم لوگ جس کو نہیں کر پاتے آپ کے سامنے اس کو بیان کرتا ہوں انشاءاللہ. اللہ سبحانہ و تعالی نے شروع دن ہی سے وقفے وقفے سے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کو اس دنیا میں مبعوث کیا تاکہ اس سرزمین پر اللہ تعالیٰ کی عبادت ہمیشہ سے کی جاتی رہے اور ہمیشہ کی جائے. آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ سلسلہ ختم ہوا اور دین اسلام اللہ تعالیٰ کا معزز اور اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ دین شمار ہونے لگا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ آل عمران میں ان الدین عند اللہ الاسلام, کہ اللہ کے پاس پسندیدہ دین دین اسلام ہے. اب دین اسلام کے بعد اگر کوئی انسان دوسرا مذہب اختیار کرتا ہے, دوسرا دین اپناتا ہے, تو اللہ تعالیٰ کے پاس وہ مقبول نہیں ہوگا. اس کا حشر وہی ہوگا جو اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث نبویہ میں فرمایا کہ اگر شرک کی حالت میں مر جائے تو نعوذ باللہ جہنم رسید ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے رکھے. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں دین اسلام کی نعمت سے نوازا ہے تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا اس نعمت پر شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں دین اسلام دیا ہے. دین اسلام کتنی عظیم دولت ہے میں آگے آپ کو بتلاؤں گا انشاءاللہ. یعنی اس دولت کے ملنے کے بعد اگر ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا نہیں کرتے تو یقیناً ہم اللہ تعالیٰ کے سب سے بڑے ناشکرے بندے ہیں, کیونکہ اتنی عظیم دولت, اتنی عظیم نعمت اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کی شکل میں ہمیں دی کہ جس کا تصور, جس کا شکر بھی ہم ادا نہیں کر سکتے. اور اس کے بعد متبع سنت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں بنایا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو راستہ تھا اس پر عمل کرنے والا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں بنایا, اس کا بھی ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے. دین اسلام ایک بہت ہی عظیم نعمت ہے, بارہا روزانہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے, کہ اللہ تو نے ہمیں دین اسلام کی نعمت سے نوازا ہے. دیکھیے ہم صبح سے شام تک جتنے کام کرتے ہیں, صرف ہم تصور میں کریں اور اپنی نیت خالص کرتے ہوئے وہ کام انجام دیں تو ہمارا ہر قدم, ہمارا ہر عمل نیکی بن جاتا ہے اور ہمارے نام عمل میں شمار ہونے لگتا ہے. اور اندازہ لگائیے کہ جو انسان قیامت کے دن جہنم رسید ہوں گے, گرچہ کہ مسلمان ہیں اپنے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں جا رہے ہیں, تو اندازہ لگائیے کہ اگر کوئی انسان الف لام میم پڑھتا ہے, تین حرف پڑھتا ہے, تو اسے 30 نیکیاں ملتی ہیں, اور اگر کوئی انسان صرف ایک گناہ کرتا ہے تو ایک گناہ لکھا جائے گا. تو اگر کوئی انسان ایک صفحہ قرآن مجید پڑھے تو ہم شمار ہی نہیں کر سکتے کہ اس کے نام اعمال میں کتنی نیکیاں لکھی گئی ہیں. اور اگر انسان کسی سے مسکرا کر بات کرتا ہے تو اس کے نام اعمال میں ایک نیکی لکھی جاتی ہے. سبحان اللہ کہنے پر نیکی, الحمدللہ کہنے پر نیکی, صبح شام جب ہم وضو کرتے ہیں اس پر نیکیاں ملتی ہیں, اور ہمارے بدن سے جو بھی گناہ ہوئے تھے وہ ختم ہو جاتے ہیں. یعنی اتنی تمام چیزیں ہمارے ساتھ اللہ تعالیٰ نے فضل کا معاملہ کیا, اس کے باوجود بھی اگر ہم نعوذ باللہ قیامت کے دن جہنم میں جا رہے ہیں تو ہم کتنے بد نصیب ہیں, کتنے بد نصیب ہیں ہم لوگ. کیونکہ دین اس دنیا میں ہر کام ہمارا نیکی بن سکتا تھا اگر ہم اس کو اچھی نیت سے کریں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر کریں. ایک گلاس ہم پانی ہی پی رہے ہیں, صحیح بسم اللہ بول کر پئیں, ایک نیکی مل گئی. اور ہم جانتے ہیں ایک نیکی 10 کے برابر, 10 نہیں 700 سے کئی گنا بڑھ کر. دانے ہاتھ سے ہم پی رہے ہیں وہ بھی نیک کام, بیٹھ کر پئیں وہ بھی نیک کام, تین سانس میں پئیں وہ بھی نیک کام. سبحان اللہ, صرف ہم پانی اپنی حاجت کے لیے پی رہے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر پی رہے ہیں,
तो इतनी सारी नेकियां हमारे नामे आमाल में लिखी जा रही हैं। इन तमाम चीजों के बावजूद भी अगर हम क्यामत के दिन नाउज बिला जहन्नम में चले जाएं तो हमारी इससे बड़ी बदनसीबी क्या हो सकती है बताइए। तो हमें हमारे इस नियामत इस्लाम की कदर करनी चाहिए और इसकी हिफाजत करनी चाहिए। हम ऐसे काम ना करें जिसकी वजह से हमारा इस्लाम हमसे खत्म हो जाए और इसका शऊर इसका एहसास भी हमें ना हो। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने सूरह तौबा में उन लोगों को डांटा कि जो अल्लाह ताला की आयतों से अल्लाह ताला की शायर से अल्लाह ताला की आयतों से नबी सल्लम के फरमुदात से मजाक उड़ाया करते हैं। अल्लाह ने फरमाया कुल अबिल्लाहि व आयातिहि व रसूलिहि कुंतुम तस्तहज़िऊन, मजाक उड़ाने के लिए कि अल्लाह और रसूल की बात ही तुम्हें मिली थी। अल्लाह ताला ने सवाल किया लोगों से, उस वक्त अल्लाह ने फरमाया ला तअतबिरू, अब तुमने मजाक उड़ा दिया है शरीयत का दीन इस्लाम का, अब उज्र बहाने ना पेश करो, कद कफर तुम, तुमने कुफ्र कर दिया है। नऊज बिल्ला, हमें एहसास भी नहीं होता कि दिनों रात में हम कितनी मरतबा दीन इस्लाम का मजाक उड़ा दें, खुसूसन इस सोशल मीडिया के आने के बाद लतीफे के नाम पर, ये फुला मजाक जोक हंसी मजाक के नाम पर लोग हमें फॉरवर्ड करते हैं और हम भी दूसरों को हंसाने की गर्ज से फॉरवर्ड करते हैं। आपका एक मैसेज एक फॉरवर्ड हमें दीन इस्लाम से खारिज कर देता है। हमें एहसास होना चाहिए कि हम क्या आगे भेज रहे हैं, लोगों को क्या पहुंचा रहे हैं, दीन इस्लाम के ताल्लुक से हम क्या रवैया अपना रहे हैं, इसका शुऊर हमें होना चाहिए। नबी सल्लम के जमाने में सहाबा अगर किसी के बारे में ये कहते कि वो सूरत आले इमरान और सूरत बकरा के हाफिज थे, माहिर थे, आलिम थे, तो गोया के बहुत बड़े सहाबी शुमार किए जाते थे, यानी उनके पास बहुत सारा इल्म था। जिस तरह किबार इल्म हम आज के जमाने में देखते हैं, उसी तरह अगर सहाबा इकराम के दौर में कोई सहाबी ये कह दे कि फुलां फुलां सहाबी सूरतुल बकरा और सूरतु आले इमरान के हाफिज थे, तो गोया के सहाबा में उनका शुमार बड़ा हुआ करता था, वो बड़े सहाबी शुमार होते थे। इसी तरह एक सहाबी थे जो अल्लाह सुबहानहु व ताला ने उन्हें बड़ा मकाम दिया था, नबी सल्लम की सोहबत इख्तियार की उन्होंने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत इख्तियार करने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने करीब हो गए कि नबी सल्लम ने उन्हें वही लिखने पर मामूर कर दिया था, वही लिखा करते थे वो सहाबी। इतना अजीम मकाम अल्लाह ताला ने दिया, और दूसरे सहाबा उनके बारे में कहते हैं कि सूरतुल बकरा के क्या ना करा अल बकरा व अल इमरान, सूरतुल बकरा और अल इमरान वो पढ़ा करते थे, यानी उसके हाफिज थे, यानी बहुत ज्यादा इल्म था उनके पास। सही बुखारी, सही मुस्लिम और मुस्नद अहमद वगैरह की रिवायत है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे वो सहाबी, दीन इस्लाम अल्लाह ताला ने उन्हें अता किया था मगर उन्होंने उसकी कदर नहीं की। दीन इस्लाम जो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने उन्हें अता किया था उससे मुर्तद हो गए, दीन इस्लाम को छोड़ दिया, फिर से पुराने दीन की तरफ लौट गए। इतना ही नहीं किया उन्होंने, जब मुर्तद हुए तो जब वापस नसरानी बन गए तो जाकर उन लोगों से कहने लगे कि मा यदरी मुहम्मदुन इल्ला मा कतबतु लहू, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊज़ बिल्लाह कुछ मालूम ही नहीं है, मैं जो कुछ लिखता हूं वो वही पढ़ के सुना देते हैं, नऊज बिल्ला, ऐसा कहा उन्होंने। और आगे अपने साथियों को अपने साथियों के दरमियान मजीद अपना मकाम बढ़ाने के लिए और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम मजीद गढ़ाने के लिए उन्होंने कहा कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते कि समीअन बसीरा लिखो तो मैं अलीमन हकीमा लिख देता, यानी मैं नबी मोहम्मद कुछ कहते और मैं कुछ लिखता, तो इस तरह से उन्होंने दीन इस्लाम का मजाक उड़ाया। हुआ यह कि उनका इंतकाल हो गया, दीन इस्लाम की जो उन्होंने कदर नहीं की, जो उन्होंने मजाक उड़ाया, उसका अंजाम देखिए। दुनिया में तो अल्लाह जलील करेंगे ही और आखिरत में तो उसका बुरा अंजाम है, अल्लाह ताला हमें बचाए रखे। इस आदमी का हश्र क्या हुआ देखिए, इसने इतनी सारी बातें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गढ़ी और झूठ बोलकर चला गया, इंतकाल कर गया। इंतकाल हुआ तो इसके साथियों ने इसे जमीन में दफनाया, जमीन में दफनाया और चले गए, तो जमीन ने उठाकर बाहर फेंक दिया उस इंसान को। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक, दीन इस्लाम का मजाक, अल्लाह की आयतों का मजाक इस इंसान ने उड़ाया तो जमीन भी इस इंसान को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है, हालांकि मर चुका है यह इंसान, लेकिन फिर भी इसका जो अजीम जुर्म था इसकी वजह से जमीन भी कबूल करने पर तैयार नहीं।
तो जब दूसरे दिन सुबह में साथियों ने आकर देखा कि उसकी लाश बाहर पड़ी हुई है, तो उन्होंने कहा हाजा फ़िअलु मुहम्मदिन व असहाबी, ये तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सहाबा का काम है, क्योंकि दीन इस्लाम से मुर्तद हो गया था ये आदमी और मोहम्मद सल्लम के बारे में क्या कुछ नहीं कहने लगा, तो उन्होंने समझा कि मोहम्मद सल्लम ने यह काम करके चले गए हैं, उनके साथियों ने किया है। फिर से मस्जिद अंदर गहराई में, मस्जिद गहराई में गड़ा खोदा, फिर दफनाया। रात हुई, जमीन ने फिर से वापस बाहर फेंक दिया। दूसरे दिन आए, देखा और कहा हाजा फ़िअल मुहम्मद सल्लम व असहाबी, मोहम्मद और उनके साथियों का यह काम है। मजीद गहरा गड़ा खोदा, मजीद गहरा खोदने के बाद फिर से दफनाया, फिर से दफनाने के बाद रात में जमीन ने फिर से उठाकर फेंक दिया। अल्लाह अकबर, दीन इस्लाम का मजाक उड़ाया, दीन इस्लाम की कदर उन्होंने नहीं की। तो फिर जो उनके साथी थे उन्होंने पहचान लिया कि मोहम्मद और उनके साथियों का काम नहीं हो सकता, ये अल्लाह ताला का आजाब है इस आदमी के लिए जो इसने दीन इस्लाम का मजाक उड़ाया, शरीयत इस्लामिया का मजाक उड़ाया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहा, नबी का मजाक उड़ाया, इसकी वजह से यह अजाब अल्लाह सुबहाना हुआ ताला इसको दे रहे हैं। उसके बाद दफनाया ही नहीं हुई, छोड़ के चले गए वो लोग उसके साथी। हमें हर कदम पर अल्लाह सुबहाना हुआ ताला ने इतना फजल किया है कि कदम कदम पर हम नेकियां हासिल कर सकते, चलते हुए पत्थर रास्ते में आ जाए, हम किनारे कर दें तो हमें सवाब मिलेगा इंशाअल्लाह। किसी को बात करते हुए मुस्कुराएं तो सवाब मिलेगा, सलाम करें तो सवाब मिलेगा। यानी दीन इस्लाम हम अपनी जिंदगी के सुबह शाम जो भी काम करते हैं सिर्फ नेकियां ही नेकियां लिखी गई हमारे लिए। दीन इस्लाम इतना अजीम है, अल्लाह सुबहाना हुआ ताला इतने मेहरबान है हमारे ऊपर, दीन इस्लाम जो अता किया, अगर इसके बावजूद भी हम इसकी कदर ना करें तो यकीनन इस दुनिया में सबसे ज्यादा खसारे में हम लोग हैं। तो लिहाजा हमें दीन इस्लाम की कदर करनी चाहिए, अल्लाह ने जो दीन हमें दिया है उसकी कदर करें, उसकी हिफाजत करने की कोशिश करें और सबात कदमी पर अल्लाह ताला से दुआएं मांगते रहें, और खुसूसन इस दौर में सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हुए दीन इस्लाम से मुताल्लिक हंसी मजाक के नाम पर उसका जो मजाक होता है उसको अल्लाह के लिए आगे फॉरवर्ड ना करें। इसका हमारा इससे एक फॉरवर्ड करने से हमारा ईमान नाउज़ बिल्ला खतरे में हो सकता है और हमें इसका एहसास भी नहीं होगा। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुबहानहू व तआला हमें दीन इस्लाम के तमाम काम अच्छे अंदाज में जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया उस तरह करने की तौफीक दें, और दीन इस्लाम पर हमें आखिरी सांस तक जमाए रखे और हुस्न खातिमा अल्लाह ताला हमें नसीब करे। आमीन। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।